उसे करके भी दिखाता हूँ। सर्विस कराने के बाद भाई धक्के मारने पड़ रहे हैं 920 रुपये देने के बाद धक्के मारने पड़ रहे हैं बाइक में, देख रहे हो। और नवी बाइक है, दूसरी सर्विस थी बाइक की NS। ये हाल है भाई बजाज की। अभी दिखाते हैं, बात करते हैं उनसे, देखते हैं क्या बोलते हैं, बातचीत चलेगी ना। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज का हमारा ये टॉपिक है कि भाई अपने भाई ऊपर बैठ जाना अपना भाई मतलब कि NS पे, तो भाई वो सर्विस करा के आ रहा था। उसका मेरे कॉल आया, करा मैं सर्विस करा के आया, मेरी बाइक बंद हो गई। मैं ऐसा तो हो नहीं सकता, अभी लिए उसने एक साल हुआ होगा, 1 मंथ नहीं सॉरी 1 साल हुआ उसे लिए हुए बाइक को। तो भाई मैं कैसा कैसे होगा, उसको फोन आया तो मैं उसी टाइम में गया, मैं चल मैं आ रहा हूँ। जब देखा ना क्या सर्विस करा के 930 रुपये उन्होंने सर्विस के ले लिए, ठीक है। और बाइक की कंडीशन देखो, दिखाता हूँ मैं आपको। बंद होगी क्या? स्टार्ट कर, तू स्टार्ट कर, अब स्टार्ट कर, अब तो स्टैंड कर, रेस दे। यही तो मेन दिक्कत थी, और क्या दिक्कत ही नहीं थी, और तो कोई मेरे को लग रहा बस साइन मार के दे दी तो बाइक दो। साइन तो उनके बजवा देते हैं आके, क्यों टेंशन ले रहा तू? अभी सर्विस करा के ना इसकी, मार तो नहीं कर। एक बार बंद कर, चाबी ऑन कर दी, ओए बंद तो कर रखी है, ये क्या हो रहा है? अब कर, एक मिनट रुकियो, कर अब बंद ना हो जाए, चल चलिए। बंद उनके बंद कर देंगे जाके बाहर। मगर ठीक करके दो इससे पहले एंकर किक मारी तूने, मार ली कितनी। अरे है लौट, मैं पकड़ रहा हूँ ना, अब मार दो। ठीक से नहीं आएगी ले भाई ये NS की बड़ी बढ़िया एंकर सर्विस करा के ये हवा ले रही है। देखो रेंज देखो, बजाज की शोरूम आ गए, लेजेंडर खड़ी क्या? ला भाई शूटिंग करा दी भाई। क्या हुआ फिर दोबारा बंद हो गई थी? और अभी फिर से कोई नहीं, चल अभी तभी तो रुक गया था। चल अभी अंदर देख रहे हैं, कोई नहीं। तूने बताया नहीं था ना शुरुआत में? उसे करके भी दिखाता हूँ। सर्विस कराने के बाद भाई धक्के मारने पड़ रहे हैं 920 रुपये देने के बाद धक्के मारने पड़ रहे हैं बाइक में, देख रहे हो। और नवी बाइक है, दूसरी सर्विस थी बाइक की NS। ये हाल है भाई बजाज की। अभी दिखाते हैं, बात करते हैं उनसे, देखते हैं क्या बोलते हैं, बातचीत चलेगी ना। मैं कहा सर बताओ इसका क्या क्या हिल्ला है? मैं अगर ये फैमिली के साथ होता फिर तो मैं क्या बाजे बज गए तुम्हारे। अरे जिससे पेमेंट नहीं स्टार्ट उससे बात करो ना। उससे बात मत कर, तो खड़ी कर अभी स्टार्ट, अभी तो हो रही है ना स्टार्ट। अभी तो स्टार्ट हो शुरुआत तो सही स्टार्ट हो गई, सारा कुछ ठीक हो गया था शुरुआत में। बाकी ना अभी हम थोड़ी दूर जाके ना इसमें, हाँ 2 किलोमीटर जाके ना भाई बंद होगी बिल्कुल। अगर बंदा फैमिली के साथ होता क्या होता बंदे के साथ, तो वही चीज़ पूछना है मेरे, क्या करें, क्या करोगे इसका कोई सोल्यूशन है? चार्जेस लेंगे, पीछे खड़ी कर थोड़ी सी से। दिक्कत तो अभी तो ठीक चलेगी, 2 किलोमीटर के बाद भी कर रहे हैं। अभी तो स्टार्ट हो रही है, स्टार्ट शूट तो हो रही है। बाकी जब चला रहे हैं ना 2-3 किलोमीटर के बाद व्हीकल स्टार्ट ही नहीं हो रही, बंद हो रही बिल्कुल जमे। अभी सर्विस कराई बिल्कुल इसकी। बाकी देखते हैं, अभी चेक चुक करेंगे भैया, बताएंगे क्या दिक्कत है। क्या कह रहे चढ़न दे तो कोई नहीं, पैसे दिए ना अपन, पैसे दिए ना, चढ़न दे कोई बात नहीं। एंकर अपनी चीज़ का थोड़ा वो करा लेंगे, पैसे दिए तो फिर तो कोई काम नहीं कराया, पैसे दे के करा रहे हैं। हर कोई पैसे दे के काम कराता है। नहीं होता तो साफ मना करो कि हाँ भाई हम नहीं कर पाएंगे। हाँ और मुझे भी नहीं मिलेगा। सर्विस करी इन्होंने, लग रहा है वो कागज़ दिखियो, कहाँ कागज़, एक बार सर्विस वाला कागज़, सर्विस वाला। अभी बिल्कुल अभी सर्विस करा रहे हैं। मैं बनाता ना वीडियो वाडियो, बट इन्होंने घर कहते हैं ऐसे ही, क्या करें, बनानी पड़ रही है भाई वीडियो। कागज़ दिखा रहे हैं सर्विस वाला, डेट डूट सारी कुछ दिखा रहे हैं। करे ना बजाज वालों को सीधा टैग मारता हूँ बजाज की बाइक लो इन्हों, पैसे की भाई रकम देख रहे हैं एंकर। ये भाई आपको लग रहा हो कि हम बहुत पहले की सर्विस, डेट कहाँ लिखी इसमें? डेट यहाँ पे कहीं पे लिखी होती है, डेट ये रही 1 तारीख 5वां महीना 2023 9:14 पे यहाँ पे इन्होंने देके गया था। सुबह शाम को 4 बजे थी इन्होंने। 4 बजे के बाद ये लेके गया वहाँ पे। 1-2 किलोमीटर के बाद ना ये बंद हो गई है, स्टार्ट ही नहीं हो रही है। अब वो मम्मी किसी के साथ फैमिली के साथ जा रहा हो कहीं, अदरवाइज़ तो फिर क्या करेगा बंदा इसमें, कोई फ़ायदा नहीं लेके फिर तो।
बंदा पैसे दे, सर्विस सब कुछ कराए, मतलब कि बड़ी होती है NS भाई। NS बता लेना गाइस, मैं पहले बता रहा हूँ आपको, कोई फायदा नहीं NS से लेके, वरना यही हाल होगा हमारे तरह, धक्के मार के लाओगे सर्विस कराने के बाद भी यहीं आना पड़ेगा, सर्विस धक्के मार के। गाइस एक चीज दिखाता हूँ, देखो हम इसके पास है, ठीक है, ये रहा वो बंदा, और ये है बजाज वाली कंपनी है ना, पल्सर वाली है, तो भाई ये देखो, हाँ, ये देखो आगे का चक्कर देखो इन्होंने कहाँ लगा रखा है। अपडेट नहीं क्या फोकस मार सकता हूँ यहीं पर? फोकस नहीं भाई, मैं कह रहा हूँ NS अगर बंदा लेगा सस्ते में मत जाओ भाई, पहले बता रहा हूँ, वरना यही हाल होगा धक्के मार के। भाई मैं देखो मजाक छट के इन्होंने काम किया नहीं है कुछ भी। मैं कहता रहा हूँ तुम्हारी गाड़ी में तेल धुल के दे दिया, सुन तो ले, धुल के पुलिस मार के दे दिया, सुन तो ले, तेल भी होगा, चमकेगी भी, पर चलेगी नहीं भाई, वो धक्के मार के चलानी पड़ेगी। इसलिए भाई गाड़ी ले ली। इस भाई ने इतने का बिल कटवाया, हैप्पी कस्टमर 930 रुपये का बिल कटवाया और जाके खड़ी होगी बाइक। धक्के मार के आ रहे हैं भाई, अब देख रहे हो जो ट्राई ट्रूल कर रहे हैं, उसके बाद देखते हैं क्या बताते हैं, बाइक रखेंगे या देंगे। अभी फिलहाल के लिए जाए, फिलहाल के जाए। गाड़ी इनकी है, नहीं गाड़ी सर्विस पता नहीं किसने करी है, नाम लिखते क्या इस पे, किसने सर्विस करी है? 930 रुपये मेरे को पता है कि 930 रुपये पूरे लिए हैं। 930 रुपये के पीछे रो रहा है। 30 रुपये वापस मांगे थे, चलो भाई कोई नहीं, बाकी देखते हैं क्या बोल रहे हैं। हमने बोलते 30 रुपये वापस कहता 30 रुपये ले लेते क्या, नहीं हैं उसको लगा कि हम 30 रुपये कम करवा रहे हैं। अच्छा जी, देखते हैं गाइस अभी क्या बताते हैं। तो बाइक रख ली भाई हमारी बाइक में पैदल ही आए और पैदल ही 930 रुपये भी दिए भाई सर्विस के, फिर भी बाइक रख ली, क्योंकि स्टार्ट ही नहीं हो रही, वो बाइक स्टार्ट हो रही बंद हो रही है, क्या फायदा उसका। अब देखते हैं कल को क्या बोले, कल 12 बजे बुलाया ना साहब, कल फिर आएंगे, कल दोपहर तो दोस्तों से स्टार्ट करेंगे। मैं कहता रहा हूँ बजाज की बाइक लोगे ना, एवरेज चक्कर में ये हाल होगा भाई, हमारी तरह धक्के खाओगे पैदल। लेनी है तो भाई ठीक ठाक छोड़ा भी कोई सी नहीं है, रहने दे, कोई फायदा नहीं है, वो NS ही खड़ी है, फिर NS देखे। ब्लॉग को गाइज मैं यही खत्म करता हूँ, क्योंकि भाई वहाँ से मैं आ गया था, बाइक वाइक उन्होंने आपने देख ही लिया, जैसे कि रख ली उन्होंने सब कुछ। तो भाई मैं एक ही चीज़ कहूँगा सब जो भी भाई हैं अपने, देखो सस्ती चीज़ पे मत जाओ, देखो क्योंकि ऐसा कभी हो सकता है रात में तुम फंस जाओ, कभी कहीं जा रहे हो फैमिली के साथ, तो इसलिए चीज़ लो थोड़ा ढंग के, थोड़े पैसे खर्चेंगे पर चीज़ अच्छी आनी चाहिए, कि हाँ भाई बात धोखा ना देगा ये रोडों पे इसकी तरह। धक्के मार मार के 2-2 किलोमीटर बाद बंद हो रही थी नमी बाइक, और दूसरी सर्विस है ये, फिर कहेंगे सब सारी व्हीकलों में नहीं आती है। तो जब उन्होंने सर्विस कराने लेके गए, देनी सर्विस के लिए दी उन्होंने, तो चेक नहीं करते प्रॉपर वो, इसका मतलब पॉलिश मार के चमका के दे दी बार से, ठीक है भाई डन है। बताओ यार, ये चीज़ नहीं हो, ये मैं बजाज वालों से यही कहूँगा भाई, ये चीज़ अब थोड़ी सी वो कर लो, कस्टमर को भाई दिक्कत हो, तुम सस्ती चीज़ देते, मान ले तुम्हारी बाइक सस्ती है, एवरेज ज़्यादा देती है, तो बंदा फंस गया एवरेज का क्या करेगा भाई, तेल भी पड़ा उसमें, नमी बाइक पड़ी है, टायर भी नमे पड़े हैं, तो क्या फ़ायदा उस चीज़ का भाई, धक्के थोड़ा मारेगा रोडों पे यार, इसलिए थोड़ा कोई लेता है, बंदा चलाने के लिए लेता है, तेल भी है सब कुछ है, फिर भी धक्के मार रहा है। चलो ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते, देखते हैं अभी शॉर्ट आउट होगा उसकी प्रॉब्लम, फिर आगे अपडेट देंगे आपको। जब तक के लिए लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।